सो गाइस यहाँ पे मैंने एक पीसी बिल्ड किया है भाई। देखो कैबिनेट कितना शानदार है। बाकी ये जो कैबिनेट है ना, ये जैब्रॉनिक सेटअप से आता है। यहाँ पे आपको 3 कूलिंग फैन दिख जाएगा जो कि आरजीबी में आता है, और एक कूलिंग फैन पीछे भी है। बाकी अभी तो आपको थोड़ा मैस दिखेगा। वैसे मैं सोच रहा हूँ कि इसमें RTX 3050 का GPU लगाऊँ, और जो CPU लगेगा ना वो i7 का 13 जन लगेगा। बाकी यहाँ पे मैंने एक SSD को लगा दिया। भाई जानते हो पीसी बिल्ड करने का खुशी एक अलग ही होता है, ठीक है। कितना शानदार सा कैबिनेट है, और ये बहुत ज़्यादा ही सस्ता कैबिनेट है, ठीक है। और यहाँ पे आपको सारी तरीके की IO पोर्ट्स मिल जाएगी। शानदार है यार, मज़ा आ गया इसको बिल्ड करके, ठीक है।